इस दादी के पास बहुत बड़ी कबूतरी होती है जो हर रोज सोने के अंडों को देती है। दादी सोने के अंडों को बेचने बाजार आती है और फिर दादी बाजार से एक और कबूतरी खरीद लाती है। अब दादी के पास 2 कबूतरी हो जाती हैं, लेकिन एक दिन बाजार वाली कबूतरी सोने के अंडे देने वाली कबूतरी पर अटैक कर देती है और सोने के अंडे देने वाली कबूतरी मर जाती है। इसे देखकर दादी बहुत गुस्सा हो जाती है और उस बाजार वाली कबूतरी को भी मारकर भगा देती है। फिर दादी रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक नहीं किया।